क्या मैं अकेला हूं जिसे चूहों के ज्वालामुखी पर हाइक करने की उम्मीद नहीं थी? रुको, देखो, यह बहुत तेजी से वाइल्ड हो जाता है। टाइमर चल पड़ा। किनारा बेहद पतला। 2 डेयरिंग चूहे रिम पर सरकते हैं। जमीन कांपती है। एक पार्सल किनारे पर डगमगाता है। रुको, लुढ़क रहा है। एक स्लिप। पैकेज कुएं में गिरता है। अंदर रहस्य, ऊपर खातरा। फैसला 1 सेकंड में। अब क्या वे इसे बचाएंगे या भाग जाएंगे? फॉलआउट के लिए बने रहें। सब कुछ रॉ और रियल। नीचे अंधेरा, ऊपर धुआं। एक और झटका, बस गिरने ही वाला। सस्पेंस पीक पर। अगले पार्ट में।